असलामुअलैकुम दोस्तों, मैं भाई शहजाद शाह और तुसी वेख रहे हैं बकरा मंडी हासिलपुर यूट्यूब चैनल। आज दोस्तों की खिदमत है जनाब दो बच्चों लिए जनाब बकरियां लेके माशाल्लाह दो बकरियां जनाब ए तले माशाल्लाह दो बकरे ने और दूसरी दे तले जनाब नार और मादा जनाब दो बकरियां माशाल्लाह फुल साइज दी जनाब लेके दोस्तों की फरमाइश वास्ते जनाब और चंगियां दुध वाली जनाब। बाकी वीडियो तुसी एंड तक वेखनी है और जो दोस्तों नवे चैनल ते हाल तो चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करने नाल घंटी दबा दो तो किस तरह की हर वीडियो नोटिफिकेशन पहुंच रही जनाब। ए माशाल्लाह जनाब पहले नंबर ते बकरी आ गई जनाब माशाल्लाह प्योर खट्टी मक्की चीनी जनाब फुल हाइट लेंथ विच माशाल्लाह चमकीली पशम विच और जनाब सीधी पूंछ विच जनाब क्वालिटी जनाब बकरी है माशाल्लाह जनाब फुल साइज दी जनाब बकरी जनाब नकोड़ा फेस तुहानू चेक करा देने नाल दे नाल और माशाल्लाह जनाब गोल नकोड़े दे विच माशाल्लाह ये चेक कर सकते हैं। बहुत ही क्वालिटी जनाब बकरी है माशाल्लाह प्यारी जनाब बकरी है माशाल्लाह चंगे हड कबाड़े माशाल्लाह गोल नकोड़े दे विच माशाल्लाह और बिल्कुल बैक सिंह जनाब बिल्कुल जल्द दे नाल माशाल्लाह सिंह ने जनाब कन्ना दे लापर चेक कर सकते हैं बेहतरीन और कन्ना दी लेंथ माशाल्लाह बहुत ही प्यारी जनाब और माशाल्लाह मुंह भी नाल तुहानू चेक करा देना माशाल्लाह जनाब मुंह जनाब ये चेक कर सकते 8 दांदे जनाब फ्रेश 8 दांदे जनाब माशाल्लाह नौजवान बकरी जनाब दूसरे तो तीसरे वारे जनाब माशाल्लाह चेक कर सकते हैं खूबसूरत जनाब बकरी है और क्वालिटी माशाल्लाह बकरी है ये चेक कर सकते हैं फुल साइज जनाब बकरी है जनाब हवाना भी चेक करा देना माशाल्लाह बेहतरीन हवाने दे विच और गोल थणा दे विच जनाब कोई खाड़छाड़ नहीं वजह जनाब ताज़ा दुध है जनाब और जनाब माशाल्लाह बेहतरीन हवाने दे क्वालिटी बकरी दोस्तों की खिदमत लैके बाकी वीडियो तुसी एंड तक वेखनी माशाल्लाह फुल साइज दी बकरी जनाब ये बच्चे तो एक करके चेक करा जनाब बच्चे माशाल्लाह जनाब जुड़वे चेक कर सकते हैं जनाब इस बकरी दे तले और जनाब लाल मक्खी चीने प्रिंट दे विच माशाल्लाह एक करके बच्चे भी तुहानू चेक करा देने और क्वालिटी में दसने जनाब ब्रीडिंग क्वालिटी जनाब बच्चे ने जनाब पहले नंबर पर बच्चा आ गया मोटे पोड़ा वाला जनाब डबल हड्डी दे विच माशाल्लाह बिल्कुल बंद मत्थे जनाब गोल नकोड़े विच कन्ना दे लापर चेक कर सकते हैं बेहतरीन और माशाल्लाह क्वालिटी वाला बच्चा जनाब डबल हड्डी वाला बच्चा जनाब चेक कर सकते हैं और बेहतरीन चीज़ा जनाब परवरिश करने जनाब चीज़ा बढ़दियां ने जनाब और क्वालिटी जनाब तुहाडी अखी दे सामने जनाब बहुत ही बेहतरीन जनाब लैके आए जनाब बहुत ही बेहतरीन जनाब क्वालिटी दे विच बच्चा जनाब पहले नंबर पर बच्चा आ गया उस तो बाद जनाब दूसरे नंबर पर बच्चा आ गया जनाब क्वालिटी चेक कर सकते हैं माशाल्लाह ये बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी माशाल्लाह सफेद अखा और गोल नकोड़े बच्चा जनाब माशाल्लाह डबल हड्डी दे विच जनाब ये जनाब परवरिश करने वाली जनाब चीज़ा बढ़दियां जनाब इंशाल्लाह ये लखे चीज़ा बन से जनाब अगर इन्हों की परवरिश की जाए जनाब ये जुड़वे भाई ने जनाब हिक्के बकरी के जनाब नाल भी तुहानू छड़ के चेक करा देंगे जनाब बहुत ही बेहतरीन चीज़ा ने जनाब लाजवाब चीज़ा ने माशाल्लाह और जनाब बकरी के नाल तुहानू छड़ के चेक करा रहे हैं कि जनाब बिल्कुल इसे दे बच्चे बाज़ ऐसे लोग होंगे दूसरिया बकरियां के बच्चे जनाब बकरियां नाल ला के दे देंगे बाकी जनाब साडा वो कोई काम नहीं जनाब बाकी तुहानू चीज़ जना ना साफ तो सुथरी और खरा सौदा देना जनाब माशाल्लाह बेहतरीन चीज़ा ने जनाब बच्चे माशाल्लाह चेक कर सकते हैं माशाल्लाह दुध पी रहे हैं जनाब और माशाल्लाह दुध की एवरेज जनाब मालक बकौल जनाब 2 लीटर जनाब दुध रोजाना का माशाल्लाह जनाब और बच्चे माशाल्लाह वेख रहे हैं सेहतमंद और एक्टिव चीज़ है। दूसरे नंबर वाली बकरी भी तुहानू चेक करा देना माशाल्लाह और दोवां बकरियां का जनाब कट्ठा रेट करना है जनाब हिक्के रेट से तुहानू दस्सां 2 बकरियां जनाब बाकी मजीद तुसी वीडियो के नाल रहना जनाब माशाल्लाह। दूसरे नंबर पर बकरी आ गई जनाब प्योर खट्टी मक्खी चीनी माशाल्लाह फुल साइज दी माशाल्लाह बकरी है और माशाल्लाह पहले वारे जनाब 2 बच्चे माशाल्लाह दिते सू और जनाब नार और मादा जनाब माशाल्लाह क्वालिटी बकरी है जनाब और जनाब बरीक पशम और माशाल्लाह हर पॉइंट लो माशाल्लाह बेहतरीन है जनाब लंबाई खड़ाई हर पॉइंट लो माशाल्लाह बेहतरीन है बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी है जनाब सफेद अखा बिल्कुल बैक सिंह जनाब जालर चेक कर सकते हैं और बेहतरीन जालर दे विच माशाल्लाह बिल्कुल बैक सिंह जनाब बैठवें सिंह ने जिल्द दे नाल ने और कन्ना दे लापर माशाल्लाह बेहतरीन ने और क्वालिटी वाली चीज़ है माशाल्लाह ये चेक कर दें गोल नकोड़ा जनाब हर पॉइंट लो माशाल्लाह बेहतरीन और जनाब माशाल्लाह नाल दे नाल मुंह भी तुहानू चेक करा देने जनाब मुंह माशाल्लाह फ्रेश 6 दांदे जनाब ब्रेक मार के जनाब चेक कर सकते हैं फ्रेश 6 दांदे जनाब और पहले वारे माशाल्लाह जनाब 2 बच्चे दिते थे हवाना भी चेक करा देने माशाल्लाह बेहतरीन हवाने दे विच माशाल्लाह क्वालिटी वाली चीज़ है जनाब और जनाब बिल्कुल मुलायम थाने जनाब कोई खाड़छाड़ नहीं वजह जनाब ये माशाल्लाह चेक कर से बिल्कुल मुलायम थाने जनाब ताज़ा दुध है जनाब और माशाल्लाह क्वालिटी बकरी जनाब क्वालिटी माशाल्लाह हर पॉइंट बेहतरीन इंशाल्लाह सस्ते रेट दिसा कोई ज़्यादा रेट नहीं करना जनाब कोई मंडी वाला रेट नहीं करना और जनाब कोई सौदेबाजी वाली गल नहीं करनी जनाब बच्चे भी चेक करा देने जनाब नाल दे नाल जनाब पहले नंबर पर बकरा आ गया जनाब और माशाल्लाह बेहतरीन प्रिंट दे विच माशाल्लाह लाल मक्खी चीने प्रिंट दे विच और माशाल्लाह सफेद अखा ये चेक कर सकते हैं बिल्कुल सफेद अखा और सिंह इंशाल्लाह बैठ में मरसन जनाब कन्ना दी लंबाई हर पॉइंट माशाल्लाह बेहतरीन और बहुत ही माशाल्लाह कमाल दी चीज़ है अगर इन्हें दी परवरिश की जाए ना माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन हार्ड लेंथ वाला जनाब जानवर बढ़से और माशाल्लाह क्वालिटी वाली चीज़ है जनाब ये चेक कर सकते हैं प्रिंट माशाल्लाह सोना है जनाब। दूसरे नंबर पर पट आ गई माशाल्लाह पट कमाल दी चीज़ है जनाब ये चेक कर सकते हैं
मोटे पोड़ वाली जनाब डबल हड्डी दे विच और कमाल वाली चीज़ है माशाल्लाह। सफ़ेद अक्खां ये चेक कर सकते हैं माशाल्लाह। इंशाल्लाह बैठवें सिंगल जनाब फुल साइज दी बकरी बन से जनाब परवरिश की जाए जनाब माशाल्लाह बहुत ही कमाल दी चीज़ है जनाब। ये चेक कर सकते हैं। बाकी जनाब जानवर नाल दे नाल तुहानूं चेक करा रहे हैं जनाब, बकरी दे नाल छड़ के बच्चे चेक करा देने। बाकी दो बकरियां दा जनाब रेट लगना भाइयों दी खिदमत वास्ते जनाब 65 हज़ार रेट लगना है। इंशाल्लाह थोड़ी घड़ी प्यार मोहब्बत काजी साहब मजीद रब्ता करना जनाब। स्क्रीन पर नंबर चलता पिया, ये व्हाट्सअप भी है और कॉल नंबर भी है जनाब। इस नंबर पर रब्ता करके जनाब तुसी जानवर मंगवा सकते हैं जनाब। दोनों बकरियां जनाब रेट 65 हज़ार किया है। इंशाल्लाह ये प्यार मोहब्बत कर लाँगे जनाब, कोई फाइनल रेट नहीं है, बाटा रेट नहीं है। बाकी मजीद तुसी रब्ता करना सी। अगर कोई दोस्त आके खरीदना चाहे जनाब, तहसील हासिलपुर ज़िला बहावलपुर दे असी रिहायशी हैं, आके खरीदना चाहे जनाब आके खरीदो माशाल्लाह। जानवर चेक करो, तसल्ली करो जनाब, आके जनाब लै सकते हैं। बाकी कोई मसरूफियत की वजह तो नहीं आ सकता जनाब। कार्गो सर्विस आल पाकिस्तान मौजूद है। इंशाल्लाह जेड़े शहर को उस शहर कार्गो ही करा देंगे। बाकी दोस्तों आज की वीडियो इतना कि वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और कमेंट करके दसना है कि आज की वीडियो